वहाँ पर जी कुछ घर हैं और वहाँ से इन बच्चों ने देखा कि हम जो है ना यहाँ पर खड़े इनको देख रहे हैं, तो ये बच्चे जो है यहीं पर पहुँच गए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो आपकी बस्ती है जी। कितने घर हैं वहाँ पर? 12 घर हो गए। 12 घर होंगे। हाँ। चलें फिर, कैसे है ये पानी ज़्यादा है या कम है? कम है। कम है पानी, ऐसे गिरते चले जाएंगे पानी से। हाँ चलो फिर, आप इधर से आए हो ना जी जी। या उस साइड से आए थे? नहीं उस साइड से, यहाँ से भी कम है? कम है। जी कम। चलें फिर। चलो पहले आप चलते चलो, आपको रास्ते का पता है ना, तो हम जरा वहाँ तक जो है ना खाना पहुँचाएँगे। औरंगजेब आप भी आ रहे हो? आ जाओ आ जाओ। प्यारे व्यूअर्स, 7 सितंबर की रात को मुल्तान में शदीद बारिश हुई है और जो है ना साउथ पंजाब में फ्लड का शदीद ख़तरा है और अल्लाह ताला रहम फरमाए। अभी तक तो माशाल्लाह जितना पानी कह रहे थे उतना नहीं पहुंचा, अल्लाह ताला का करम है ख़ास। लेकिन लियाकतपुर तहसील में जो है ना दरिया का जो एक साइड है ना वो टूट गई है और पानी वहाँ पर जो है ना पहुँच गया। यही वजह था कि रेस्क्यू का आधा घंटा पहले आपने अभी आपको नज़र आ रहा होगा, रेस्क्यू वाले यहाँ की जितनी भी कश्तियाँ यहाँ पर उन्होंने पहुँचाई थी वो यहाँ से लाद कर वहीं पर जा रहे हैं। रेस्क्यू वालों ने बताया कि वहाँ पर जो है ना दरिया का जो एक वन साइड है ना वो टूट गई है और पानी जो है ना इलाके में दाखिल हो गया है। तो आप देख सकते हैं पीछे बारिशों का शदीद ख़तरा है। रात मुल्तान बारिश हुई, इधर रहीमियर ख़ान में अभी तक बारिश नहीं हुई, लेकिन बारिशें का जो ना एक और स्पेल जो है ना शुरू हो गया है। 2 दिन हो गए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि रहमती वाले बारिशें हों। कितना बंदे का घर दे ये एक बेड़ा ना? कितना बंदे वे घर दे? 4 है। ये बच्चे आपकी है? वो बेड़े वाला कौन है? बेड़े वाला वो बेड़े लोग दे दीजिए। ये बेड़े वाला कौन है? बेड़े है हाँ क्या ना बेड़ा परला एक मिनट बस क्या ए हूँ कुड़े परले कर दूँ, ठीक है? आ जाओ। क्या ये बेड़े कहता है? ठीक है साहब हो शाबाश भाई। पानी दिखा क्या नहीं? ओ को कहना है डेढ़ सौ ब्याह बेड़ा है। हां ओ जी का बन देगा नहीं? नहीं अब दे डब्बे दे भाई। बस अंदर देना कितना दो है के बाइक पे जाबे वो है के दूध भरा नहीं एक दे दियो। ये जी रुस्तम भाई हैं और इनकी वाइफ जो है ना पिछले दफ़ा उन्होंने सारी डिटेल बताई थी कि उनका गला ख़राब है और गले का ऑपरेशन करने किसी ने बताया था। तो ये इनसे मालूमात करते हैं। वो सिस्टर बहन मौजूद हैं अभी। अस्सलाम वालेकुम।
अस सिर्फ यो मच्छी वाला काम करें मच्छी दी गुजराने बिया साडा कोई गरीब हूं बिया कोई चाड़ा का नहीं साडा अच्छा। 100 रुपया किलो देन 50 रुपया सब मच्छी पीछू मारा अच्छा, मच्छी आप जो है ना वो शिकार करते हैं और आपको जो मजदूरी है ठेकेदार जो है ना आपको बेचते हैं। ठेकेदार। आपकी जो 1 किलो मछली की कीमत है वो 100 रुपये देते हैं। 100 रुपया तो कितना एक दिन में कितना कमा लेते हो? ये 500-400 कमा देते हैं एक 400-500 कमाते हैं। इनकी वाइफ को गले का मसला था तो ये कहना कि अब इनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो जो है ना इनका वो कर सकें। और ये आप देख सकते हैं ये घर आपका यही है बस और कुछ नहीं है। हमारा घर वो नहीं है ना रख ये देख सकते हैं ये कश्ती पर इन्होंने जो है ना वो घर बनाया हुआ है। और ये देखिए सोते भी इधर ही हैं। ये देखिए ये इधर ही रहते हैं घर इनका और किचन भी इधर है, रहते भी इधर हैं, बिस्तर भी इनका इधर ही है, सब कुछ इधर ही है। निजाम यो ना सारे किने कशे है ना यो मच्छी वाली गुजरान है सारी जेरी मरेंदू ताजी गुजरान है 500-400 दीमार मारत ठेकेदार सब 50 रुपया किलो 100 रुपया देने मन पीछू सारी गुजरान पूरी नहीं थी जहाँ की। अच्छा, तो सरकारी हॉस्पिटल में नहीं गए आप? उन्होंने क्या कहा है? सरकारी में नहीं गए हम गए थे लेकिन काम नहीं हुआ, पैसे नहीं थे, पैसे मांग रहे थे, पैसे नहीं थे हमारे पास, इलाज के पहले पैसे नहीं थे तो हम करवाएं। सरकारी ये कहते हैं कि सरकारी में भी हम जाएं तो सरकारी अस्पताल में भी वो जो है ना पैसे मांगते हैं। तो ऊपर से जब ये कहते हैं कि जब बारिशें होती हैं तो हमें शदीद मुश्किलात होती हैं, नीचे भी पानी होता है ऊपर भी पानी होता है और हमें शदीद मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। यहाँ पर कुछ भी जगह ऐसी नहीं है कि जहाँ पर ये बैठ सकें, हर वक्त ये जो है ना कभी इधर कभी उधर कश्ती में रहते हैं। ठीक है जी रुस्तम भाई, तो इंशाल्लाह अज़ीज़ हमसे कुछ हो सका तो आप ज़रूर जो है ना आपसे हम रब्ता करेंगे। ठीक है जी। ज्यादा खड़ू थे फ्लड जैसा बोड़ी पे अच्छा, ना गुजराना तो आजकल मछलियाँ शिकार हो रहा है कि नहीं हो रहा? नहीं हो रहा हमारा क्या वजह आजकल मछलियाँ शिकार क्यों नहीं? पानी सैलाब ज्यादा है इस वजह से नहीं हो रहा हमारा शिकार, ना गुजरान सीधे ना ठेकेदार वगैरह सब खर्चा देने जरा मरे 50 वो देने ना सब बाकी ये सारे की नहीं फुर्सत का नहीं जो खर्चा था कर सकूँ। ये जी कह रहे हैं कि इमदाद थी वे सारे नाल करो गरीब हूँ सारे के कशे का नहीं। ये जी कह रहे हैं कि आजकल क्योंकि फ़्लड जो है ना ज़्यादा फ़्लड में मछली जो है ना नहीं पकड़ी जाती और अच्छा मछली होती नहीं है या पकड़ी नहीं जाती? पकड़ी नहीं जाती, सैलाब होते ना कुछ नहीं हमारे हाथ आता जो किलो आता है उसमें 50 हमें आता है 50-1,000 को आता है, हमारी गुजरान नहीं होती। हाँ जी, कह रहे हैं कि फ़्लड जब भी फ़्लड ज़्यादा होता है ना तो मछली जो है ना हमारे हाथ नहीं आती, मछली को पकड़ना बहुत ही मुश्किल होता है।